जिस टाइम पे पेशेंट मरने वाला होता है या फिर डॉक्टर्स को पता लग जाता है, तो हमने फिल्मों में देखा है कि ऑपरेशन थिएटर की लाइट बुझती है, डॉक्टर साहब बाहर आते हैं, अपने हाथ मिला के बोलते हैं कि सॉरी। बट मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि एज अ डॉक्टर हाउ सेंसिटिव इट इज़ किसी मरीज को या उसके अटेंडेंट को बताना कि ये मरने वाले हैं या फिर इनके पास सिर्फ 2 महीने हैं या 3 महीने। तो उसमें होता क्या है यमन जी कि हम कभी भी कोई बैड न्यूज़ को अगर ब्रेक करते हैं तो हम मेडिकल फ्रेटर्निटी को एटलीस्ट कुछ समय पहले उनकी सेहत का अंदाज़ा हो जाता है, तो हम लोग उसी अकॉर्डिंगली उनको धीरे धीरे काउंसिल करने लग जाते हैं। बिकॉज मेडिकल फ्रेटर्निटी में टू काउंसिल अ पेशेंट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट।